at Abundant Life Center, God has given us a brand new day to lift the name of Jesus. Come join with us this morning as we praise and worship the King of Kings. It's a brand new day, yeah. It's a brand new day, yeah. It's a brand new day. Sing unto the Lord. It's a brand new day, yeah. It's a brand new day, yeah. सही प्रकार का बीज लेकिन गलत जमीन पर गिरते हुए सही बीज लेकिन गलत जमीन could not bear the fruit. वो फल लेकर नहीं आ पाया. Second one. दूसरे प्रकार. The wrong seed on the right ground. गलत बीज लेकिन सही ज़मीन पर. Ground is right but wrong seed. ज़मीन सही है लेकिन बीज गलत है. Both the poisonous tear. वो जहरीले काटे. There are some people you may be right but because of the wrong thoughts and wrong word, you know, the wit and tear both will grow. कि कुछ लोग जो सही हो सकते हैं लेकिन क्योंकि गलत विचार गलत प्रकार की सोच उससे वजह से गेहूं भी उगेगा और कांटों का पेड़ वो भी उगेगा. Abraham. God called him. परमेश्वर ने उसे बुलाया. God spoke to him. परमेश्वर ने उससे बात भी की. But because of Sarah. और क्योंकि सारा के वजह से. You know he went to Hagar. वो हगार के पास गया. And he got Ishmael. और उसे इश्माइल प्राप्त हुआ. And after some time. और थोड़े समय के बाद. He got Isaac. उसे इसहाक प्राप्त हुआ. Now same house Isaac and Ishmael both together. अब एक ही घर में इसहाक और इश्माइल दोनों साथ हैं. One was a miracle and one was a mistake. एक चमत्कार था दूसरी गलती थी. Both were growing together. दोनों साथ में बढ़ रहे थे. And the day came. और एक दिन आया. Where? जहाँ. The mistake was mocking at the miracle. जो गलती है वो चमत्कार की ठट्टा कर रही थी.
The day should not come where our mistake will mock at the miracle that God has done. ऐसा दिन नहीं आना चाहिए कि जहाँ पर हमारी गलती जो चमत्कार परमेश्वर ने किया है उस पर उसका मजाक उड़ाए। Right kind of person, wrong kind of seed. सही प्रकार का व्यक्ति, गलत प्रकार का बीज। Am I talking to somebody? क्या मैं किसी को बोल रहा हूँ? And then. और फिर? The servant said, "From where this?" सेवकों ने कहा कि ये कहां से आया? You know, we have question mark. There are so many people, so good people, so much in the Lord, and why this happened? कि कई बार हमें सवाल होते हैं कि इतने अच्छे लोग, इतने अच्छे परमेश्वर में बने हुए कि फिर क्यों ऐसी बातें उनकी जीवन में? Because Jesus said, "This is the work of enemy." क्योंकि यीशु मसीह कहते हैं कि ये शैतान या दुश्मन का काम है। Satan emotionally blackmailed them. शैतान ने भावनिक रूप में उनको वहां पर ब्लैकमेल किया। And put that seed like Eve. और वो बीज डाला हवा के समान। And Eve believed. और हवा ने जैसे यकीन and किया। She took a husband also. और उसने अपने साथ अपने पति को भी ले लिया। May you not get the wrong kind of seed in your life. कि हमारे जीवन में गलत प्रकार का बीज हमें ना मिले ऐसे। Don't let your neighbor sow seed in your mind. कि अपने पड़ोसी अपने मन में ऐसा कोई बीज ना बोए। When you find out. जब हमें पता लगता है। In Abraham and in Adam. कि इब्राहिम के समय और आदम के बाद। Nobody else but his wife. Put the seed in their mind. कोई और ने, लेकिन उनके पत्नी ने उनके जहन में बीज डाला। Is the seed giving life of God? क्या वो बीज परमेश्वर का जीवन दे रहा है? Or is that seed is taking away from God? या फिर ऐसा तो नहीं कि परमेश्वर से दूर कर रहा है वो बीज? Today's compromise. आज का समझौता। Tomorrow will be a great failure. कल एक बड़ी नाकामयाबी में तब्दील होगा। God never do anything without warning. परमेश्वर कोई भी बात चेतावनी के बगैर नहीं करता। Anything happened, कोई भी बात अगर होती है, before that, always there is warning. उसके पहले हमेशा एक चेतावनी आती है। One day one tree fell, एक दिन एक पेड़ गिरा, and the tree was very powerful. और वो पेड़ बड़ा ही ताकतवर था। And because of the tree, there was nice path was made around. और उस पेड़ की वजह से एक अच्छा बाग बनाया गया था वहां पर। एक कट्टा बनाया गया था उसके पास that में we used to go and sit there. कि जिसके पास जाकर हम बैठते थे। The tree was very strong tree. और वो पेड़ बड़ा ही ताकतवर था, शक्तिशाली। So many birds used to come. बहुत सारे परिंदे आते थे वहाँ। So many fruits. बहुत सारे फल होते थे। And so much of blessing. और बहुत सारा आशीष था। One day, एक दिन the tree fell. वो पेड़ गिर गया। Great fall. बहुत बड़ा गिरना उसका। Midnight, everybody heard voice. बीच रात सबने उसकी आवाज सुनी। And everybody ran. और सब दौड़ कर आए। And everybody said. और सब ने कहा। My, we saw this 9 o'clock we were sitting here. अरे हम 9 बजे यहाँ पर बैठे थे। My, we saw this everything was. हमने देखा ये सब ऐसे ही था। But for them it is overnight. उनके लिए ये रातों रात हुई बात है। But nobody knew that many years in this tree there were the ants that were eating and making the tree, you know, empty. किसी को पता नहीं था कि बहुत सालों से वो दीमक जो थे उस पेड़ के अंदर उसको खोखला कर रहे थे। And one day that fell. और एक दिन वो पेड़ गिर गया। And it was a great falling. और बहुत बड़ा गिरना था उस पेड़ का। Don't let ants eat your mind. वैसे कीड़े या दीमक को अपने मन को खाने ना दे। One day you will fall very badly. एक दिन बहुत बुरी तरह से हम गिर जाएंगे। Today people will see you on the chair and they'll say, "Yesterday only we saw them." But nobody knows what was happening inside. आज लोग देखकर बोलेंगे कि कल ही हमने देखा था उनको कुर्सी पर, लेकिन पता नहीं क्या हुआ, लेकिन कोई जानता नहीं है क्या हो रहा है। God wanted to destroy the earth. और जब परमेश्वर पृथ्वी का विनाश करना चाहता था, he was telling Noah. वो नूह को कह रहा था। And Noah was preaching. और नूह प्रचार कर रहा था। And God was warning people. और परमेश्वर लोगों को चेतावनी दे रहा था। And that ark. और वो नाव जो थी, the church. वो जहाज था, वो कलीसिया जो थी, that God was saying, come inside. कि जिसके लिए परमेश्वर कहता था कि उसके भीतर आ जाओ। And one day, और एक दिन, when the problem came, it was too late for them. जब मुसीबत आई तो बहुत देर हो गई थी उनके लिए। Door was shut. बाइबल कह रही कि दरवाजा बंद हो गया था तब। Sometimes it's too late. कभी-कभी बहुत देर हो जाती है। A hardened heart. हमारा कठोर दिल। God can be more hardened than us. हम जितने कठोर हैं उससे कई ज़्यादा बढ़कर परमेश्वर कठोर हो सकता है। Shut our heart. हम कैसे दिल बंद कर रहे हैं? God opens his arms. परमेश्वर अपने बाहें खोलता है। But the day comes. लेकिन दिन आता है ऐसा। God will shut the door. कि जब परमेश्वर दरवाजा बंद करेगा। And no arms can love God. और कोई भी बाहें परमेश्वर से प्रेम नहीं कर सकती। Right kind of ground and wrong kind of seed. सही प्रकार का जमीन लेकिन गलत प्रकार का बीज। And after third one he says. और तीसरे के बाद वो कहता है। That one seed that is the smallest. एक बीज जो सबसे छोटा है। Which is the mustard seed.
जो राय के बी के समान, इट इज स्मॉलेस्ट, वो बहुत छोटा होता है, बट इट हैव द बिगेस्ट ट्री, लेकिन सबसे बड़ा वृक्ष बनता है उसका. नाउ दिस इज गुड ग्राउंड एंड गुड सीड. लेकिन अब यहाँ पर उदाहरण है, अच्छा जमीन और अच्छा उसका बीज, पावरफुल हार्वेस्ट, और बहुत ही अच्छी फसल. यू मे बी स्मॉल, हम आप छोटे हो सकते हो, बट ट्रस्ट मी यू कैन बी हाईएस्ट. लेकिन यकीन मानो कि आप बहुत विशाल बन सकते हो. यू आर इनसिग्निफिकेंट नाउ, आप अभी फिलहाल शायद आपका कोई मोल ना या कोई कीमत ना हो, कोई जानता नहीं है आपको. People will put you down. लोग आपको शायद नीचे डाले, but they will come. लेकिन दिन आएगा, the whole world will see you. जब पूरा जगत देखेगा आपको. Because क्योंकि the seed, वो बीज that is sown, जो बोया गया है. Are you listening? क्या आप सुन रहे हो? The mustard seed, जो राय का बीज. You are seeing yourself as a seed right now, but God is seeing you as a jungle. पर आप अपने आप को बीज के समान देख रहे हो, लेकिन परमेश्वर आपको एक बड़े जंगल के समान देख रहा है. Am I talking to somebody? क्या आप किस सुन रहे हो मुझे? Am I talking to somebody? क्या मैं किसी को बोल रहा हूं? The some will not grow. कुछ है जो कभी बढ़ेंगे नहीं. All the life will go and one day they'll cry before God, what about me? कि पूरा जीवन चला जाएगा, वो बोलेगा एक दिन परमेश्वर को कि मेरा क्या? God say you are your choice. परमेश्वर बोलेगा तुम तुम्हारा चुनाव हो. What you chose. कि तुमने जो चुना वो हो. Nobody has grown up. कोई भी Without बड़ा नहीं sacrifice. अर्पण किए बगैर कोई भी बड़ा नहीं हुआ है. Nobody. कोई भी नहीं. Every man of God, you see, somewhere they have died, somewhere they have sacrificed, something they have sacrificed in order to be with God. हर एक परमेश्वर का बड़ा दास, उन्होंने कहीं ना कहीं किसी ना किसी बात में अर्पण किया है, तब जाकर वो आगे बढ़ पाए हैं. Are you listening what I'm saying? क्या आप सुन रहे हैं मुझे? What would be good to come here Sunday evening or Saturday evening or Friday evening or Tuesday evening, come here, sit alone and look to the sky and just pray and sit, or go to Phoenix Mall, go to Starbucks, have a nice coffee, sit there with all the surrounding, enjoy yourself and talk something good, and then also we can talk about God and come back from there. You know something, without sacrifice, Arpana Shivai. Dev nahi. It's very easy for me to sit in my comfortable house, sit in my balcony, look to the world and lift up my hand, praise God. ये मेरे लिए काफी अच्छा और आसान है कि मैं अपने बालकनी में बैठकर जगत को देखकर, आराम से बैठकर मैं जगत को देख सकूं. Trust me. यकीन मानो. Yesterday, as I said, no man of God has overcome without sacrificing and dying somewhere. कि कोई, मैंने कल आपको कहा था कि कोई भी परमेश्वर का दास ऐसे विजयवंत नहीं हुआ कि कहीं ना कहीं उसने अर्पण किया नहीं होगा. They died somewhere. उन्होंने कहीं ना कहीं मृत्यु They को सहा died to something. वो किसी ना किसी बात के लिए मरे हैं. In order to get into that place. कि ताकि उस जगह तक पहुंचने Today, के लिए. People without dying their bones. आज लोग मरे बगैर वो चाहते उन चीजों को. No. नहीं, नहीं, नहीं. Sacrifice must. अर्पण जरूरी है. And sacrifice will bring blessing. और अर्पण ही वो आशीष लेकर आएगा. And here Bible says this seed is very small. और यहाँ पर बाइबल कहते हैं कि ये बीज बहुत छोटा है. Turn to somebody and say you may be very small now. किसी को मुड़कर बोलो कि आप शायद अभी बहुत छोटे होंगे. Young generation, you may be very small now. युवा पीढ़ी, आप फिलहाल अभी बहुत छोटे होंगे. But let me tell you, God is looking at you as jungle. लेकिन मैं आपको कहता हूँ कि परमेश्वर आपको जंगल के समान देख रहा है कि आप वहाँ से बढ़ सकते हो. और Trust God. परमेश्वर पे विश्वास रखे. And God will always bless you. और परमेश्वर हमेशा हमें आशीषित करेगा. First chapter speaks about sower and seed. पहला अध्याय बोलता है बोने वाला और बीज के विषय में. Sower, sowing the seed. कि बोने वाला बीज बो रहा है. And some fell on the wayside. और कुछ रास्ते के किनारे पर गिरे. Some fell on the rocky ground. कुछ पथरीली जमीन पर गिरे. Some fell on the thorny ground. कुछ कांटे ऐसी जमीन पर गिरे. And they were not able to bear. और वो फल लेकर नहीं आ पाया, बढ़ नहीं पाए. It does not say he threw it on it, it said fell. और वो कहता नहीं कि उसने वहां पर डाले, लेकिन वो गिरे कुछ वहां. You know, some people say, "Oh, you need to just keep on preaching gospel and tell everybody it's your duty to tell whether they obey, they don't obey." It is. I say, and then that person told me that, "Don't you know about the seed and sower? That some fell on this, some fell. It not so." I say, "Sower is not a mad person to throw the seed where it will not grow." कि कुछ लोग कहते हैं कि जब आपको मौका मिले, आपको प्रचार करना चाहिए, बोलना चाहिए, परमेश्वर के वचन बांटना चाहिए जहां पर भी, जैसे उदाहरण ने बोने वाला और बीज बोने वाला कि कैसे कुछ जमीन पर गिरे, कुछ It did not sow on the
wayside. उसने रास्ते पर वो बीज बोया नहीं It था उसने. Fell over there. वो गिरे वहां पर. He was sowing in the right ground. वो सही जमीन पर बो रहा था It उसे. Fell over there. वो गिरे कुछ वहां पर. Am I talking to somebody? क्या मैं किसी को बोल रहा हूँ? Am I talking to somebody? क्या मैं किसी से बात कर रहा हूँ? So don't sow the seed where it will not grow. कि जहां पर बीज बढ़ेगा नहीं उसको वहां पर बोइएगा नहीं. Am I talking to somebody? क्या मैं किसी को बोल रहा हूँ? It fell over there. वो गिरे वहां पर. It says that it fell. वो वचन कहता है कि वहां पर गिरे कुछ बीज. Now he talks about the wayside. अब वो रास्ते के बारे में कह रहा है. Wayside never grew. रास्ते के किनारे पर बढ़ नहीं सकता. Birds of the air came and choked it. हवा के परिंदों ने ऊंट को उठाकर वो खा लिए. And birds of the air is nothing else but the satanic forces. कि हवा के परिंदे कुछ और नहीं लेकिन वो शैतानिक शक्तियों को दर्शाता है. You know, wayside is means half in the world, half in God. कि रास्ते के किनारे यानी कि आधा जगत में आधा परमेश्वर. There are people who are half in God and half in world. And they will, the word will not work in the life. और ऐसे लोग हैं जो परमेश्वर में आधे और जगत में आधे और परमेश्वर का वचन उनके जीवन में कार्य नहीं करेगा. The Satan takes away from the life. शैतान उनके जीवन से उसको छीन लेता है. Saturday, Sunday, Wednesday, they are in the church and then they are in the world. शनिवार, रविवार और बुधवार को वो कलीसिया में होते हैं, फिर वो जगत में होते हैं. Sometimes they are seen, sometimes they are not seen. कभी-कभी दिखाई देते, कभी नहीं दिखाई देते. They have a way. उनके पास एक रास्ता है. They have a place. उनके पास जगह है. They have a people. उनके पास लोग हैं. They can spend their time. वो वहाँ पर समय बिता सकते हैं. But the believers, लेकिन विश्वासी who are not wayside, जो रास्ते के किनारे they don't have any other place than the proper ground. उनके पास कोई दूसरा जगह नहीं होता लेकिन केवल एक अच्छी जमीन. When Noah sent the dove, जब नूह ने उस कबूतर को भेजा, Bible said dove could not find place in this world, came back. बाइबल कहती है कि उस कबूतर को कोई भी जगह नहीं मिली और वो वापस लौट आया. But when crow went out, लेकिन जब कौवा वो बाहर छोड़ा गया, crow found all the dead bodies. वो कौवे को सारे मृतक शरीर मिले. And he lost the purpose and plan. गवाया वो मकसद और वो योजना को गवाया उसने. So there are crows in the church will not find the purpose and plan. तो ऐसे कुछ कौवे होते हैं कलीसिया में जो मकसद और योजना परमेश्वर में उसको कभी पाते नहीं. They'll come Saturday, Sunday. वो शनिवार रविवार आते, they'll go back. वो वापस जाते, and they live in the world. और वो जगत में रहते. And they will come back. और वो वापस लौट आते. But let me tell you one thing. लेकिन आपको एक बात कहना चाहता हूँ. God's word to work in you. अगर आप चाहते हैं परमेश्वर का वचन आपके में कार्य करे. We need to be a proper ground. हमने सही जमीन बनना है. Turn to somebody say be a proper ground. किसी को मुड़कर बोले कि अच्छी जमीन बने. In order for God's word to work. ताकि परमेश्वर का वचन वो कार्य कर पाए. You know when you are staying in the houses. कि जब हम घरों में रहते हैं. You take care of your house. हम अपने घर के संभालते हैं. You clean your house. हम अपने घर को साफ करते हैं. Your neighbor clean their house. अपना पड़ोसी अपने घर को साफ करते. But the wayside which is between both of them, लेकिन दो घरों के बीच का रास्ता जो होता है, we don't clean. हम उसको साफ नहीं करते. Society takes care of it. जो सोसाइटी होती है दो घरों की वो उनको संभालती है. Exact the way. वैसा ही the people जो लोग who are half in the church, half in the world, जो आधे कलीसिया में आधे जगत में है, and they cry, और वो रोते हैं, why the word never works? क्यों वचन काम नहीं कर रहा? Why God's word never works in my life? क्यों परमेश्वर का वचन कार्य नहीं कर रहा जीवन में? Why I'm like that? क्यों मैं ऐसा हूँ? Don't blame God. परमेश्वर को इल्जाम ना दे. Don't blame God. परमेश्वर को दोष ना लगाए. Because Satan comes and takes over. क्योंकि शैतान आकर उसको ले लेता है. You keep something out of your house. अगर तुमने अपने घर से कुछ बाहर रखा. On the wayside. रास्ते के ऊपर. Tomorrow you will not find it. कल वो दिखेगा नहीं. Don't blame. तो दोष ना लगाओ. Keep it inside. उसको अंदर रखो. Inside the house. घर के अंदर. Exact the way. और वैसा ही. Don't blame God if the Satan takes away the word that is spoken. परमेश्वर को दोष ना लगाओ अगर शैतान वो वचन जो बोला है उसको छीन ले. This kind of people word never grow. ऐसे प्रकार के लोगों के अंदर वचन कभी बढ़ता नहीं है. Second kind of people. दूसरे प्रकार के लोग. The Bible says. बाइबल कहती है. That this seed. जो ये बीज they fell वो गिरे on the rocky ground. और पथरीली जमीन पर. You know Judas is in us. कि यहूदा हमारे अंदर है. Peter is in us. पत्रस हमारे अंदर है. Paul is in us. पौलुस हमारे अंदर है. Saul is in us. शौल हमारे अंदर है. Very easy to talk about them. बहुत आसान है उनके बारे में बोलना. But it is in us. लेकिन वो सब हमारे अंदर है. Adam is in us. आदम हमारे अंदर है. Am I talking to somebody? क्या मैं किसी को बोल रहा हूँ? Some seed fell on the rocky ground. कुछ बीज पथरीली जमीन पर गिरे. You know. आपल्या हृदयामध्ये थोडी रस्त्याची जागा आहे. आपल्या हृदयामध्ये थोडा हट्टपणा आहे. आपल्या हृदयामध्ये थोडे काळजाची जमीन आहे. आपल्या हृदयामध्ये थोडी चांगली जमीन आहे. आपल्या हृदयामध्ये कुठं 30 पट, कुठं 60 पट आणि कुठं 100 पट आपल्याला प्राप्त झाले. सर्वे हे जागा अजून कुठं नाही, आपल्याच हृदयामध्ये आहे.
Third fell into all the cares. तीसरा प्रकार का बीज वो सारे चिंताओं में, वो सारे कांटों में गिरा. That is surrounding. वो सारा परिसर है. Surrounding didn't allow. वो माहौल उसने कभी इजाजत नहीं दी. The ground wanted. वो जमीन ने चाह तो की थी. The seed was powerful. वो बीज जो सामर्थ्यवान था. But the surrounding. लेकिन जो उसका इलाका था जैसा. There are sometimes we are living in surrounding. कभी-कभी ऐसे इलाके में हम रहते हैं. The surrounding does not allow the word to grow. वो जगह हमें. Trust me, there are many of us from Monday to Saturday we are in such a surrounding where we hear God, we know God, but it doesn't work. कि हम में से बहुत सारे लोग कि हमारा बढ़ना रुक गया है and we are living in imagination. और हम कल्पनाओं में जीते and soon or later we'll realize people coming from behind will go ahead and we wonder why. और जल्दी हमें पता चलेगा कि लोग पीछे से आकर आगे जा रहे हैं और हम बोलेंगे क्यों? Because we stopped somewhere. क्योंकि हम कहीं ना कहीं रुक गए. Because the surrounding is not allowing God's word to work in our life. क्योंकि इलाके ने हमें जगह नहीं दी कि हम परमेश्वर के वचन को हमारे जीवन में कार्य करने दें. What kind of surrounding are we? किस प्रकार के इलाके में हम हैं? Am I talking to somebody? क्या मैं किसी को बोल रहा हूँ? You know, show me your surrounding and I will tell you your future. मुझे अपना इलाका या फिर मुझे अपना परिसर दिखाओ, मैं आपको अपना भविष्य बताऊंगा. Somebody says, show me. किसी ने बोला कि मुझे दिखाओ. Your mobile and I will tell you your future. अपना मोबाइल और मैं आपको भविष्य बताऊंगा. Before the issue say show me your friends and I will show you your future. पहले बोलते रहे कि अपने दोस्त दिखाओ, मैं आपको आपका भविष्य बताऊंगा. Now we say show me your mobile. हम कहते कि मोबाइल दिखाओ. Because you can be in shut door. क्योंकि हम you can be in the restaurant. क्योंकि आप रेस्टोरेंट में हो सकते हो. You can be sitting somewhere. क्योंकि आप कहीं भी बैठे हो सकते हो. But your mobile. लेकिन आपका मोबाइल is like your kundli. वो आपकी कुंडली के समान है. You can read it where you are going. आप कहां जा रहे हो उसके उसके जरिए से पढ़ सकते हो. अपना भविष्य वहां से देख सकते हो. Am I talking to somebody? क्या मैं किसी को बोल रहा हूँ? Today our surrounding. आज हमारा जो परिसर है. What is our surrounding? कि हमारा इलाका कैसा where है? Where are we spending our कि हम ज्यादा समय कहां बिता रहे? Because of our surrounding. हमारे इलाके की वजह से. We are crying to God. हम जा रहे परमेश्वर को. God, you are not working. और बोल रहे कि परमेश्वर क्यों काम नहीं हो रहा? God, you are not answering. क्यों तू जवाब नहीं दे रहा? God will not answer. परमेश्वर जवाब नहीं देगा. The seed needs to have the surrounding. कि वो बीज को वैसा सही जगह है वहाँ पर फल वो आ सकता है उस बीज से. You know, we wanted to put some place, some fruit. हम कुछ जगह पर कुछ फल लाना चाहते थे. My mother wanted to sow. मेरी माँ को बहुत इच्छा थी बीज बोना. You cannot sow here because this khat. लेकिन किसी ने कहा कि ये जो जमीन है this यहाँ पर नहीं कर सकते. will not bear this fruit. ये प्रकार का बीज यहाँ पर फल नहीं लेकर आ सकता. This kind of surrounding. इसको इस प्रकार का माहौल लगता है. Turn to somebody, get into surrounding. किसी को मुड़कर बोले कि इस प्रकार के माहौल में आ जाइए. Am I talking to somebody? क्या मैं किसी को बोल रहा हूँ? Your surrounding shows where you're going. कि आपका माहौल दिखाता है कि आप कहाँ जा रहे हो. Your surrounding. आपका माहौल. You are surrounded with those kind of people. आप उस प्रकार के लोगों के साथ घेरो. You are surrounded with those kind of thoughts. उस प्रकार के सोच के साथ अपने आप को घेरो. From morning to night, if you sit in the YouTube. सुबह से रात तक YouTube पर अगर बैठो and where do we lead? और कहां पर आप जा रहे हो? What happens over there? क्या होता है वहां पर? What is the surrounding? क्या है हमारा माहौल? That is the most important वो सबसे ज्यादा जरूरी है. So today, तो आज because of the surrounding, उस माहौल के वजह से seed could not bear, वो बीज फल नहीं ला पाया. The fruit, उस फल को नहीं ला पाया. Today we need to find out, आज हमें पता करना है. That's why I'm telling you, इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ. Today we need to be careful about the surrounding. That is the most important thing in our church. आज हमारे कलीसिया में सबसे ज्यादा जरूरी वो है, हमें सावधान रहना जिसके बारे में, वो है माहौल. Today even if we are compromising because the type of people and type of problem that we are living with. आज हम समझौता भी कर रहे हैं क्योंकि इस प्रकार के लोग और इस प्रकार की संगति हमारी बनी है जिनके साथ रह रहे हैं हम. So leave that kind of people who can influence you for the good surrounding. कि ऐसे प्रकार को लोगों को लोगों से दूर रहो कि जो आपको अच्छी जगह से आपको हटाकर प्रभावित करे. Can I say something to you? क्या मैं कुछ कहूँ? Look for people who will remind you of your vision. आप ऐसे लोगों के साथ ऐसे लोग खोजो कि जो आपको आपके दृष्टांत के पास लेकर जाए. Look for people who will remind you of your future. ऐसे लोगों के साथ रहो जो आपको भविष्य के बारे में आपको लेकर जाए. Look for people who will encourage your faith. ऐसे लोगों को ढूंढो जो आपके विश्वास को वो आत्मविश्वास दे. Look for people and you say, I have climbed up on this ladder. कि ऐसे लोगों को देखो कि जो आपको सहायता करेगी ऊपर जाने के लिए. Am I talking to somebody? क्या मैं किसी को बोल रहा हूँ? Am I talking to somebody? क्या मैं किसी से बात कर रहा हूँ? Turn to somebody, say, look right kind of people. किसी को मुड़कर बोलो कि सही प्रकार के लोगों की खोज करो. Am I talking to somebody? क्या मैं किसी से बात कर रहा हूँ? Look right kind of people. सही प्रकार के लोगों की खोज करो. Let this be your family. कि वो परिवार हो आपका. Your family may encourage you. आपका परिवार आपको उत्तेजित करे. Your family. ऐसे परिवार के साथ घेरो अपने आप को. Am I talking to somebody? क्या मैं किसी से बात कर रहा हूँ? Am I talking to somebody? क्या मैं किसी को बोल रहा हूँ? More than word, the life shows. कि
शब्दों से ज्यादा जीवन दिखाता है. That the world knows that God is good. कि जगत जाने इस बात को कि परमेश्वर भला है. Am I talking to somebody? क्या मैं किसी को बोल रहा हूँ? Am I talking to somebody? क्या मैं किसी से बात कर रहा हूँ? Am I talking to somebody? क्या मैं किसी से बात कर रहा हूँ? The place is more important. आज वो जगह बहुत ज्यादा मायने रखती है. Surrounding is more important. वो माहौल बहुत ज्यादा मायने रखता है. Look at the people with whom you are. कि देखो देखो उन लोगों के साथ हम रह रहे हैं. Know where can you reach with them? और जानो कि उनके साथ रहकर कहाँ तक पहुंचोगे. Am I talking to somebody? क्या मैं आपसे बात कर रहा हूँ? I tell you today. और मैं आपको आज कहता हूँ. Let somebody take me to Jesus. कि कोई तो हो ऐसा जो मुझे यीशु के पास लेकर जाए. Let somebody take me to Jesus. कि कोई तो हो जो यीशु के पास लेकर जाए. Let somebody worship take me to Jesus. कि किसी की आराधना मुझे यीशु के पास ले जाए. Let somebody preaching take me to Jesus. कि किसी का प्रचार यीशु के पास मुझे ले जाए. Let somebody song take me to Jesus. किसी का गीत यीशु के पास ले जाए मुझे. I'm hungry for Jesus. मैं भूखा हूँ यीशु के लिए. I'm thirsty for Jesus. मैं प्यासा हूँ यीशु के लिए. Jesus is the one who is the fullness. यीशु एक है वो जो पूर्णता है. Jesus is the one will change my life. यीशु वो है जो जीवन बदलेगा मेरा. Jesus is the one. यीशु वो है will change the situation. जो हालात बदलेगा. And Jesus said, rise up and get up. और यीशु कहता है कि उठ खड़ा हो जा. And from that time, और उस समय से, he never had to sleep on that bed. उसे कभी उस बिस्तर पर सोना नहीं पड़ा. He never had to depend on that people. उसे उन लोगों पर निर्भरता रखनी नहीं पड़ी. Those people took him to Jesus. वो लोग उसे यीशु के पास लेकर आए. Somebody take me to Jesus. लेकिन कोई तो हो जो यीशु के पास ले जाए मुझे. Am I talking to somebody? क्या मैं किसी से बात कर रहा हूँ? Somebody take me to Jesus. कोई मुझे यीशु के पास ले जाए. There are people who are hungry for Jesus. कैसे लोग जो यीशु के लिए भूखे. There are people who are thirsty for Jesus. ऐसे लोग जो यीशु के लिए प्यासे हैं. There are people who love Jesus more than this. कि सारे बातों से बढ़कर यीशु से प्रेम करने वाले लोग हैं. Some people more than this. इस सबसे बढ़कर. More than the people. लोगों से बढ़कर. I love Jesus. मैं यीशु से प्रेम करता हूँ. Take me to Jesus. मुझे यीशु के पास ले जाओ. Am I talking to somebody? क्या मैं किसी से बात कर रहा हूँ? Am I talking to somebody? क्या मैं किसी को बोल रहा हूँ? Let somebody take you to Jesus. कि कोई तो हो जो आपको यीशु के पास ले जाए. Let the ground make you be fruitful. कि वो जमीन आपको फलदायक बनाए. The fruitful is more important. वो फलदायक होना बहुत जरूरी है. And God will say. और परमेश्वर कहता है. That let the seed will bear. कि वो बीज जो है वो फल लेकर आए. That has to be born. कि उसने फल लेकर आना है. Am I talking to somebody? क्या मैं किसी से बात कर रहा हूँ? There are some people. ऐसे कुछ लोग हैं. There are some areas. कुछ ऐसे जगह है. Where God is working. कि जहाँ पर परमेश्वर कार्य कर रहा है. Where God wants to work in our life. कि जहाँ पर परमेश्वर हमारे जीवन में कार्य करना चाहता है. Am I talking to somebody? क्या मैं किसी से बात कर रहा हूँ? Bible says Jacob. बाइबल कहती है कि याकूब. He ran away from his parents. वो अपने माता पिता से दूर दौड़ कर निकला. Deceiving his father, mother, his brother. अपने माँ पिता भाई को फंसाते हुए. Then he reconciled with father and mother. फिर उसने पिता और माँ के साथ वो समझौता समेट कर लिया. But never reconciled with brother. कि फिर भाइयों के साथ भी उसने वो समझौता कर लिया, समेट कर लिया उसने. You know, make peace in of your past. कि अपने अतीत से शांति बनाइए. If you want to live in the If you want to live in the better future, अगर आपको उज्जवल अच्छे भविष्य में रहना है तो make peace with your past. तो अपने अतीत के साथ शांति बनाइए. Don't carry on. उसको लेकर ना चले. Jacob ran away from there. याकूब वहाँ से दौड़कर भागा. And he came to one place. और वो ऐसी जगह पर आया. And that place. और वो जगह. He put his head on the rock. उसने अपने उस पत्थर पर अपना सर रखा. But you know that place was very important. लेकिन वो जगह बहुत महत्व की थी. Those place was the territory of angels. वो जगह वो दूतों का एक ऐसा क्षेत्र था. This place was the territory of angels. वो दूतों का एक क्षेत्र था वो जगह. There were angels were moving in that area. उस जगह में वो दूत घूमते थे. And Jacob came. और याकूब वहाँ पर आया. And laid his head. और उसने अपना सर रखा. And he saw the heaven open. और उसने देखा स्वर्ग को खुलते हुए. He saw the ladder. उसने सीढ़ी को देखा. He saw angels were ascending and descending. उसने देखा दूतों को ऊपर जाते हुए नीचे आते हुए. Because that area. क्योंकि वो जगह. Because that place. क्योंकि वो क्षेत्र. There are places where God wants you to be. ऐसी जगह जहाँ पर परमेश्वर चाहता कि हम हो. Where God will visit you there. कि जहाँ परमेश्वर आपको वहीं पर भेंट लेगा. There are places. ऐसे कुछ जगह है. Where Satan's arm moving. कि जहाँ पर शैतान काम करते हैं. There are places. ऐसे कुछ जगह है. Where God's presence are moving. कि जहाँ पर परमेश्वर की उपस्थिति वहाँ पर कार्य करती है. There's a territory of all the angelic. एक ऐसी क्षेत्र है जहाँ पर सारा स्वर्गीय स्वर्गदूतों का काम होता है. Because when Jacob rose up, he said, "This place." कि जब वो याकूब उठा तो उसने कहा कि ये जगह. It's a gate of heaven. वो स्वर्ग का फाटक है. That place. वो जगह. And he made that place name Bethel. और उसने उस जगह का नाम बेथेल रखा. The house of God. परमेश्वर का घर. अल बेथेल. अल बेथेल. अल means most powerful. अल यानी कि सबसे शक्तिमान. Is God. परमेश्वर. अल. अल is God's name. अल यानी कि परमेश्वर का नाम है वो. He put that place name. उसने उस जगह का नाम रखा. Because he realized. क्योंकि ऐसे एहसास हुआ. That on that place God visited him. कि उस जगह पर परमेश्वर उसकी भेंट ली. Though you are called, though you are chosen, though you are planned, though you read Bible, but there's a place. या बाइबल पढ़ो, आपको बुलाया गया है, आप प्रार्थना करो, लेकिन एक जगह है.
That place. वो जगह. Jacob realized. याकूब को ये एहसास हुआ. That place was more important. कि वो जगह तो Jacob realized. वो याकूब को ये एहसास हुआ. On that place God promised. कि उस जगह पर परमेश्वर ने वायदा किया. On that place God says. उस जगह पर परमेश्वर कहता है. I will bless you from east, west, north, south. मैं तुझे सारी दिशाओं से आशीषित करूँगा. And Jacob made that place. और याकूब ने उस जगह को बनाया. An altar. एक वहाँ पर वेदी बनाई. And he said, on this place. और उसने कहा कि इस जगह पर. I will give my tithe. कि मैं अपना दाई दूंगा. And he said, this is the door of heaven. कहा कि ये स्वर्ग का फाटक है. And he kept that place called Bethel. और उसने जगह का नाम रखा बेथेल. And Bible says, और बाइबल कहती है, after Jacob went, याकूब जाने के बाद, God bless him, परमेश्वर ने आशीषित किया not उसे, one, two wife, एक ने लेकिन दो पत्नी, 11 children, 11 बच्चे, so much of wealth, इतना सारा धन संपत्ति, he came from there, वो वहां से आया. Don't let God be your memory, let God be your present. कि परमेश्वर की परमेश्वर आपकी एक याद बनकर ना रहे लेकिन परमेश्वर आपका वर्तमान अस्तित्व बनकर only knows memory. कुछ लोग बस यादें जानते हैं. Their testimony only memory. उनकी गवाही केवल यादों के बारे में होती है. उनका प्रचार केवल यादों के ऊपर होता है. But what about today? लेकिन आज का क्या? Are you with God? क्या परमेश्वर के साथ हो? I am that I am. मैं वो हूँ जो हूँ. Am I talking to somebody? क्या मैं किसी को बोल रहा हूँ? It's dangerous when you start only making God memory. ये बहुत खतरनाक है जब हम परमेश्वर को केवल यादों तक सीमित रखते हैं. Be careful. Bible said, do not make friendship with the world. Bible कहती है कि जगत के साथ कोई दोस्ती न बनाए. What is what darkness and light has to be together? क्या अंधकार और रोशनी का एक दूसरे के साथ क्या ताल्लुक? Am I talking to somebody? क्या मैं किसी को कुछ बोल रहा हूँ? Be strong. ताकतवर बनो. Jacob forgot. याकूब भूल गया. That place. कि उस जगह को. But you know what? लेकिन पता है आपको क्या? Bible says. Bible कहती है. When Jacob. जब याकूब. His daughter was raped. जब उसकी बेटी का बलात्कार हुआ. His sons became murdered. जब उसके बच्चे खूनी बने. And then whole village came against him. और जब पूरा गांव उसके खिलाफ खड़ा हुआ. And nothing can separate him. और कोई भी बात उसको बचा नहीं पाती. Nothing can spare him. कोई भी बात उसको बचा नहीं पाती. He cried to God. वो परमेश्वर की ओर रोया. And God said, "Get up." और परमेश्वर ने कहा कि उठ जा. And go to Bethel. और बेथेल की ओर जा. Because that's the place. क्योंकि वो जगह है. I have chosen. जो मैंने चुनी है. For your blessing. तेरे आशीषों के लिए. When you take a way to us, house of God, the place of God, the purpose of God, and the servant of God, and man of God, you will lose nothing. जब आप इरादा बनाते हो परमेश्वर के व्यक्ति परमेश्वर के घर परमेश्वर के जगह के लिए तो कोई भी व्यक्ति खड़ा नहीं हो सकता तुम्हारे खिलाफ. You will lose nothing. तुम कुछ गवाओगे नहीं. You will be well protected. तुम पूरी तरह से सुखरूपता से जाओगे. Thank God, Jacob had sense to come back. कि परमेश्वर को धन्यवाद हो कि याकूब को उतनी दिमाग आया कि वो जा पाया. People on the world today moving here and there, they have no sense. आज बहुत सारे लोग जगत में यहाँ वहाँ घूम रहे लेकिन उनको कोई समझ नहीं है. This is a place of blessing. ये आशीषों का स्थान है. I know what price has to be paid to stand in this place. मुझे पता है कि यहाँ पर खड़े रहने के लिए कौन सा कीमत चुकाना पड़ता है. Thank God for God's mercy upon your life. परमेश्वर की दया के लिए धन्यवाद जो आपके जीवन पर है. Thank God for God's grace upon your life. परमेश्वर के अनुग्रह के लिए धन्यवाद जो आपके जीवन पर है. Am I talking to somebody? क्या मैं किसी को बोल रहा हूँ? You just come by car here, you just come by two wheeler here, you just park, you just dress up and you come inside, but for you to sit here and do all this thing with God and his servants has to go through, you can never know that. आपको केवल तैयार होकर यहाँ पर गाड़ी से आना पड़ता है. आपको तैयार होकर यहाँ पर बस बैठना पड़ता है लेकिन उसके दास उसके सेवक जो उनको तैयारी से गुजरना पड़ता है जिस बात से गुजरना पड़ता है आपको उसका अंदाजा नहीं है. Some people life has gone inside. कुछ लोगों का जीवन पूरा बीता है यहाँ पर अंदर. Value. कीमत. What is the value today? क्या है कीमत वो आज? What is the value of God today? परमेश्वर की मोल क्या है आज हमारे जीवन में? Are you listening? क्या आप सुन रहे हैं? What is the value of God today? क्या है परमेश्वर की कीमत आज? The one who is responsible. जो जिम्मेदार है. You know, Jacob. याकूब. God said, go back. परमेश्वर ने कहा कि वापस जा. Reminded him. उसे याद दिलाई. And all went back. और सब चले गए वापस. And dwell in Bethel. और बेथेल में रहे. That place. वो जगह. Where the seed has to go. जहाँ पर बीज ने जाना है. He said, "Go back to Bethel." उसने कहा कि बेथेल चले जा. Let seed fall into the right ground. कि बीज जो है सही जमीन पर जाए. And when it went to right ground. और जब वो सही जमीन में गई. God blessed them. परमेश्वर ने आशीषित किया. God said to Moses. परमेश्वर ने मूसा से कहा. Remove your shoe. अपने जूते निकाल. Because on the ground that you stand. क्योंकि जिस जमीन पर तू खड़ा है.
When they came and told Jesus, जब वो आकर यीशु को कहने लगे, that John the Baptist was beheld, कि योहन्ना बपतिस्मा करने वाला उसका सर काट दिया गया, can you imagine? क्या सोच सकते हो आप? Your friend, कि आपका दोस्त, your जोड़ीदार, कि आपका साथी, your fellowship, कि आपकी संगति, your co-worker, कि आपका साथ में काम करने वाला, जो आपके लिए खड़ा है, his head is beheld, कि उसका सर काट दिया गया, and you are there, और आप यहाँ हो, and the fear, और वो डर, Jesus. Went from there. यीशु वहां से चले गए. To Jordan. यार्दन की ओर. He left everybody. सबको छोड़ दिया उन्होंने. आता तुम्ही लोक मला मदद करू शकना नाही. आता मला त्या जागेव जायचंय. जिथे मला ताकत मिळणार. त्या जागेव जायचंय जिथे देवाने मला दर्शन दिलं. त्या जागेव जायचंय जिथे देवाने मला सांगितलं की तू माझा प्रिय पुत्र आहे. त्या जागेव जायचंय जिथे स्वर उघडला. त्या जागेव जायचंय जिथे पवित्र आत्मा आला. मला ताकत पाहिजे. आता तुम्ही लोक ताकद देणार नाही असं हे ना. कधी कधी आपल्याला प्रॉब्लेम आला तर थोडे लोक विचारतात ना काय झालं का. आपला राग येतो कारण ते काहीच करू शकणार नाही. आता आम्हाला ती जागा पाहिजे जिथं आम्हाला आशीर्वाद मिळणार. That's why those two disciples say, Master, where are thou dwellest? शिष्य ने कहा कि मालिक आप कहाँ? Where are you dwelling? कहाँ रहते हो आप? स्वामी से, how beautiful are your dwelling place, O Lord. मेरे रहने की जगह कितनी खूबसूरत है प्रभु. तू कहाँ पर रहता है? उन्होंने पूछा. तू जहाँ पर रहते हैं वहाँ पर बता तो मैं आके मैं भी वहाँ पर रहूंगा. क्यों तेरे साथ रहना तो आशीषों से भरा हुआ जीवन है. तेरे साथ तो रहना भरपूरी का जीवन है. तेरे साथ तो रहना सार्वकालिक जीवन है. और मैं रहूंगा वहाँ पर जहाँ पर तू होगा. माय इसलिए तो रूत ने कहा नियोमी को तू जहां रहेंगी वहां पर क्योंकि तेरा परमेश्वर मेरा परमेश्वर. क्या मेरे को मालूम है जो परमेश्वर के साथ तू है ना उसमें मेरा जीवन है. जीसस वेंट ऑल द वे टू दैट प्लेस वेर ही रिवाइव्ड. यीशु मसीह सीधे उस जगह पर गए जहां पर उन्होंने वापस. ही कुड हैव गॉन एनी अदर प्लेस. वो कोई और जगह भी जा सकते but थे. No, लेकिन नहीं. He is connected to that place. वो उस जगह से जुड़े हुए. The one who is disconnected, they can go any other place. जिसका जोड़ टूटा है वो कहीं भी जा सकता but है. The one who is connected, लेकिन जो जुड़ा है. Jesus went back there. यीशु मसीह वापस वही जगह गए. And he remembered. उन्होंने याद किया. And he got strength. और उनको ताकत मिली. Seed has to go to that place. बीज को उस जगह पर जाना होता है. जर तो हितम मेला तर तिथे तुझं झाड येणार नाही तच येणार. सो रिमेंबर दॅट. तू याद रखो इसे. सम सीड फेल इन द वे साइड. कुछ रास्ते पर गिरे. देयर इज नथिंग रॉन्ग इन द सीड. बीज में कोई खराबी नहीं है. गॉड्स वर्ड हैज नो प्रॉब्लम इज ये एंड आमेन फॉर एवरी पर्सन. परमेश्वर के वचन में कोई दिक्कत नहीं है. वो हर आमीन सबके लिए है. एम आई टॉकिंग टू समबडी. क्या मैं किसी को बोल रहा हूं? इफ इट्स नॉट वर्किंग देयर इज योर प्रॉब्लम. अगर वो काम नहीं कर रहा तो वो आपकी दिक्कत है. डोंट ब्लेम चर्च एंड डोंट ब्लेम सर्वेंट्स ऑफ गॉड. कलीसिया और परमेश्वर के दासों पर दोष ना लगाए. सीड इज वर्किंग एनीवे. बीज सब जगह पर काम कर रहा है. सीड इज नॉट 100-200% इज ये एंड आमेन. बीज 100 नहीं लेकिन 200% हां और आमीन है. Am I talking to somebody? क्या मैं किसी को बोल रहा हूँ? Number two. दूसरी बात. Anybody can sow the seed. कोई भी बीज बो सकता है. You don't need to be a educated, uneducated, good looking, bad looking, whatever it is, you sow the seed, God walks. आपको पढ़ा लिखा या फिर आपको अच्छा दिखने वाला है ऐसा कुछ होना नहीं है. बीज का काम है वो वहाँ पर जाएगा. And when you sow the seed, God doesn't work in you, God works in the seed. और जब आप बीज बोते हो तो परमेश्वर आप में नहीं लेकिन वो बीज में कार्य करता है. Yes. Let God works in the seed. परमेश्वर को उस बीज में काम करने दो. And when you confess, nothing is happening. और जब वो कबूल कर रहे हो कि कुछ नहीं हो रहा. You know what happens? पता है क्या होता है? You dig the seed again. आप उस बीज को वापस खोदते हो. And the seed dies. और वो बीज मर जाता है. But you need to water with the confession. लेकिन कबूली के साथ उसको पानी देना पड़ता है. रबा बारे बे बे रबा बा रबा बारे बे बे. God does not answer your need. God answer your seed. परमेश्वर आपकी जरूरत का नहीं लेकिन आपके बीज का जवाब देता है. Your life can be seed, need or greed. आपका जीवन या तो बीज बन सकता है तो जरूरत बन सकता है या तो वो एक लोभ बन सकता है. Choice is yours. आपके पास वो चुनाव है. Your money. कि आपका पैसा. Your children. आपके बच्चे. Your house. आपका घर. Your body. आपका शरीर. Your life. आपका जीवन. Can be. वो या तो need. जरूरत हो सकता है. सीड बीज बन सकता है. और ग्रीड या तो लोभ बन सकता है. नीड यू फिनिश इट एंड फॉरगेट इट. जरूरत उसको लेते हो खत्म करते हो और वो हो जाता है भूल जाते हो. ग्रीड जो लोभ जो है विल डिस्ट्रॉय यू. वो आपका नाश करती है. बट द सीड लेकिन जो बीज है यू हैव अ फ्यूचर. उसमें भविष्य होता है. मल्टीप्लीकेशन
में बढ़ोतरी होती है. मेक योर लाइफ सीड फॉर गॉड. अपने जीवन को बीज बनाओ परमेश्वर के लिए. सर्व द लॉर्ड. परमेश्वर की सेवा करो. एंड गॉड विल ब्लेस यू. और परमेश्वर आपको आशीषित करेगा. सो द सीड गोज इनटू द ग्राउंड. तो बीज जमीन में जाता है. एंड गॉड आंसर. और परमेश्वर जवाब देता है. एंड गॉड ब्लेसेस. और परमेश्वर आशीषित करता है. सो मे यू बी ब्लेस्ड. तो ताकि आप सब आशीषित हो जाओ. मे यू लर्न सो मेनी थिंग्स आई थॉट यू. बहुत सारी बातें मैंने सिखा कि आप सीखो उसमें से. सम ऑफ यू आर डिसकनेक्टेड फ्रॉम गॉड. आप में से कुछ है जो परमेश्वर से जोड़ टूटा है. इमेजिनेशन. आप कल्पनाओं में जी रहे हो. टर्न बैक टू गॉड. वापस लौट आओ परमेश्वर के पास. जो प्राप्त किया उसके ओर से पकड़ो. Remember, the day you lose, you will lose and your family will lose. Nobody else will lose. याद रखो, जिस दिन आप गवाओ तो आप गवाओगे, आपका परिवार गवाओगे, कोई और नहीं. Somebody else will come and sit on your chair and will go ahead and you will remain behind. कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई और आकर आपके कुर्सी पर बैठकर आगे जाएगा. बस मधुमेह उतार लेना तो है समझो ना का तुमची जागा तशीस जाना लक्ष्य तो दूसरा को नहीं बसना थी तो कारण टिकट घेऊन थांबलेले रांगेत देवाची कृपा पुनः पुनः येत नाही. Again, again, God's blessing doesn't come. परमेश्वर के आशीष बार बार नहीं आते. We shall continue. हम बने रहेंगे. Once that goes, it never come back again. एक जो वापस चला जाता है, वापस आता नहीं है. It's too late. बहुत देर हो जाती है. It's too late. बहुत देर हो जाती है. Only memory remains. केवल यादें रह जाती हैं. Many people on the road today. बहुत सारे लोग हैं रास्ते पर आज. The church is memory for them. कि कलीसिया उनके लिए याद बनकर रह गई है. उनके जीवन बड़ा खराब हो गए. नाश हुआ है. They are nowhere. अब वो कहीं पर भी नहीं है. Their family is destroyed. उनके परिवारों का नाश हुआ है. Don't let. ऐसा ना हो. The church become a memorable. कि कलीसिया आपके लिए बस एक याद का विषय बन रहे हैं. Church will not wait for you. कलीसिया आपका इंतजार नहीं करेगी. Church is going ahead. कलीसिया आगे बढ़ रही है. You got to run into it. आपको दौड़कर उसमें आना है. And God will bless you. और कलीसिया परमेश्वर आपको आशीष देगा. Thank you very much. धन्यवाद फिर एक बार. बहार लिए पापी का उद्धार लिए आया है मेरा मसीहा आया है मेरा मसीहा किया उसने स्वर्गीय सुख छोड़ा उसने ऐसा प्रेम किया उसने स्वर्गीय सुख छोड़ा उसने मुझ पापी को बचाने मुझ पापी को बचाने आया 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 बजाए आओ हम सब मिलकर गाए तबला ढप और झांझ बजाए सब लोगों को सुनाए सब लोगों को सुनाए आया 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 है बहार लिए पापी का उद्धार लिए खुशियों की बहार लिए पापी का उद्धार लिए आया है मेरा मसीह.
आया है, आया है मेरा मसीहा, आया है, आया है मेरा मसीहा।